सो हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो कैसे हो आप लोग? सब बढ़िया हो ना? सो फाइनली गाइस वो दिन आ चुका है जब हम जा रहे हैं अल्मोड़ा RTO DL बनाने। तो क्या रहता है वहाँ का सीन, क्या नहीं रहता है, वो आपको सब वीडियो में दिखेगा आज। और हम अब चलते हैं सीधे मोटो व्लॉगिंग सेटअप पे। और हमारे साथ है महेंद्र भाई, जो कि वो भी DL बनाने जा रहे हैं, उनके पास भी DL नहीं है। तो हम लोग साथ में जा रहे हैं और ब्रूटल के कुछ ऐसे लुक हैं, चेक कर सकते हो। और अब निकलते हैं हम सीधे, और आधे रास्ते पे मिलते हैं आपको। तो फाइनली गाइस RTO ऑफिस में पहुंच चुके हैं। ले रहे थोड़े बहुत कागज़ जो हमने यहाँ जमा करने हैं। और ये महेंद्र भाई हैं हमारे, और उधर पे हमारे ब्रूटल। और भाई अभी लर्निंग मिलने वाला है हमें हाथ में, और बाकी सब हो ही चुका है। आप मिलेंगे सीधे आपको ब्रूटल पे। सो भाई साहब, काम हो चुका है हमारा डन, और अब निकलते हैं सीधे घर के ओर। थोड़ा अल्मोड़ा में रुकेंगे, कुछ खाने पीने का देखते हैं क्या सीन रहता है क्या नहीं, और निकलते हैं भाई साहब आप। और भाई क्या हाल है? भाई लोग बताना है कि वीडियो मेरी आप लोगों को कैसी लग रही है। ओ भाई क्या हाल है? भाई लोग अभी हम कोशी वाली रोड पे हैं, और भाई चेक करो कुछ ऐसा यहाँ का जंगल वगैरह है। और बताना कि कैसा व्यू आ रहा है आप लोगों को। अल्मोड़ा यहाँ से 7 किलोमीटर है। भाई चेक करो यार, पीछे बंदे का हेलमेट भी भूल गया। भाई साहब चेक करो यार,
क्या हाल है भाई साहब, चेक करो यार, थोड़ा आगे भाई। भाई साहब कैसे लगे आपको हाइपर राइडिंग मेरी? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना। और है आगे गाड़ी है, नो कॉम्प्रोमाइज। तो चेक कर सकते हो भाई, अल्मोड़ा का व्यू चेक करो एक बार। आज कुछ धुंधला धुंधला व्यू आ रहा है भाई, क्योंकि अभी तक यहाँ बहुत ज़्यादा कोहरा था भाई, एकदम दिख नहीं रहा था, मतलब हम भीग गए थे कोहरे पे। अभी तो हल्का फुल्का धूप आ रही है। गोवर्धन तिवारी काशी बेस, तो भाई अल्मोड़ा का बेस हॉस्पिटल है, चेक करो। स्कूटी वाला बंदा चार्ज हो गया, 100% चार्ज। ओ भाई चार्ज है। अपने हमने लेना है अरे आंटी पीछे देख ले, कौन है ये लोग, कहां से आते हैं ये? अरे कबूतर बेटा, कबूतर पीछे भाई, अभी कबूतर चले जाता है। ओके भाई ट्रैफिक चेक करो यार, कितना ट्रैफिक हो रहा है। भाई पीछे से हमारे पुलिस वाले हैं, ये भैंस की टांग। भाई बजाज का शोरूम चेक करो, ओ भाई साहब मज़ा ही आ जाता है। तो गाइस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी और अगली वीडियो में, तब तक के लिए टैग एंड बाय बाय।